तो भाई राम राम भाई सारे ना। तो आज भाई लग रहे हैं वरना में ये भाई वरना का लग रही है काम। राम राम भाई सारा ने ये फंस गया सी है। कंडेंसर कंप्रेसर कूलिंग कॉइल सारी चीज चेंज होगी भाई एसी की। हमको सिखा रिया और भाई बता दे रहे हैं नए नए अपडेट दे रहा हूँ भाई। गाड़िया के बारे में जिस भाई ने गाड़ी का काम करवाना हो कांटेक्ट करते रहियो भाई। हाँ। ठीक है भाई। ये अपनी दुकान है और बैणी में है भाई। जिस बैणी में झुंडे हैं उड़े बैणी में गुंडे हैं। अरे आड़े भाई अपनी दुकान भी छोटी सी। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। तो लग रहे हैं काम तो मिला है प्यारी समझ गई भाई किसको लग रहा है भीतर और तू देखी जा मित्र। अरे पढ़ दे तेरे डैशबोर्ड के तितर जय बाबा की। यही नहीं, अभी और सुनिए। कोई नहीं भाई। तो भाई अपन गाड़ी की भीतर की पढ़ने लग रहे थे। साइड में रिसाइकिल अरे यार फेंक दे मर जाऊंगा माइकल। क्या सुन ठाली साइकिल अरे भी सिक्का दे हुआ भीतर। तो भाई भीम भाई ले आ कंप्रेसर काट के। झूठ बोल रहा है। हाँ उंडा का जैन भाई। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। अरे हो भाई कंडेंसर है। कंडेंसर भी देखिए। जैन मैन आदमी लगा दे भाई इसका कंप्रेसर कंडेंसर है। अरे भाई सचिन कर रहा है ना टाइट करो हाथ जोड़ के मैं। तो बात करे बड्डी तेरे चुतराम देता गड्डी। ब्लॉक बनी बोले हम टू लगा दे। ठीक है ठीक है भाई। तो भाई यह गाड़ी खड़ी है बहनी ऑटो मार्केट में भाई। जिस भाई पाया था ना आधा घंटा में तो वहाँ कूलिंग चेक कर दिया पक्का। बब्बा की दिया था बाबा भाभी तो बुलवाऊंगा यार रात में जाके चढ़ी तिकला में। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो भाई थारी भाभी का हो गई लैंड। ठीक है चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। तो काम करके खाना चाहिए भाई किसी का आगे नहीं। ठीक है तो भाई कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता। आज का ब्लॉग का ये टाइटल है। तो भगवान बताओगी कूलिंग। तो भीतर का तो भाई सिस्टम ओके हो गया है। ठीक है भाई देखो जीसीटी उसी गाड़ी कर दी है भाई। देखो अब मैं क्या करता हूँ। यो लगे भाई कंप्रेसर पे। अब जिसकी गाड़ी है उसकी भगवान बताओगी भाई कूलिंग किसी है। हम तो मिस्त्री हैं भाई। डब्बे करने भाई पन्नी। प्लाट कमाने का गैंगस्टर है भाई। प्लाट कमाने का गैंगस्टर वही यो हमें दइयो कमेंट में बता दियो। बहुत बुरे लग रहे। तौबा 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 सारा मूड खराब कर दिया। तो भाई अपने भाई आया भाई। क्या भाई यो अपना तिरानिया रानिया भाई दिखा दे इनाम। इनाम है भाई। What are you talking about, man? गैंग यो बंटी भाई भाई यो खरक बामड़ा टोल फ्री करवा दिया है भाई। कॉन्टैक्ट नंबर दे दे स्क्रीन पे। जय बाबा की।